हेलो फ्रेंड्स, वेलकम टू खाना मनपसंद। मैं कामना चोपड़ा खाना मनपसंद में आपका स्वागत करती हूँ। आज मैं आपके साथ एक बहुत ही टेस्टी और यूनिक रेसिपी शेयर करने जा रही हूँ। आज मैं आपके साथ कस्टर्ड पाउडर हलवा यानी कि कस्टर्ड पाउडर से कराची हलवा बनाने की रेसिपी शेयर करने जा रही हूँ। मैंने यहाँ पर ये वाला वनीला फ्लेवर का कस्टर्ड लिया है। ये एक पैकेट है 100 ग्राम्स का और 1 कप है। मैंने यहाँ पर सभी मेजरमेंट्स 200 ml के कप से किए हैं। अगर आपके पास ये ना हो तो आप कोई भी कांच की, स्टील की कोई भी कटोरी से मेजर कर सकते हैं। तो मैंने यहाँ पर कुल 1 कप कस्टर्ड पाउडर लिया है, वनीला कस्टर्ड पाउडर, 3 कप चीनी है और 4 कप हम पानी यूज करेंगे, जिसमें से 3 कप पानी हम चीनी में डालेंगे और 1 कप कस्टर्ड पाउडर में। और चीनी को क्रिस्टलाइज होने से बचाने के लिए हमने लिया है यहाँ पर लगभग 2 टीस्पून लेमन जूस यानी कि नींबू का रस। इसमें मैं सिट्रिक एसिड का इस्तेमाल नहीं कर रही हूँ, सिर्फ नींबू के रस से बनाऊंगी क्योंकि नींबू सब जगह पर अवेलेबल होता है। अगर आपको ना मिले तो आप सिट्रिक एसिड भी यूज कर सकते हैं, लगभग 1/3 टीस्पून। और यहाँ पर लिए हैं मैंने कुछ बादाम जिन्हें स्लाइस किया हुआ है और यहाँ पर 6 टीस्पून के करीब मैंने देसी घी लिया है। जल्दी से कस्टर्ड पाउडर का हलवा बनाना शुरू करेंगे। मैंने यहाँ पर एक नॉनस्टिक पैन ले लिया है, इसमें 3 कप चीनी डाल देंगे। इस सेम कप से मैं 3 कप पानी डाल रही हूँ। अगर आप ये बिल्कुल सेम मेजरमेंट्स रखेंगे तो बहुत ही बढ़िया सा हलवा बनकर के रेडी होगा। तो हम इस चीनी को मेल्ट कर लेंगे। जब तक चीनी घुल रही है तब तक हम कस्टर्ड पाउडर में पानी मिला करके उसको रेडी कर लेंगे। यहाँ पर है 1 कप कस्टर्ड पाउडर, इसमें हम 1 कप पानी डाल देंगे और इसको अच्छे से मिक्स कर लेंगे ताकि बिल्कुल लिक्विड हो जाए और हम इसे चीनी में अच्छे से मिक्स कर पाएं। कस्टर्ड पाउडर जो है वो नीचे बैठ जाता है, तो इसको अच्छे से मिक्स करेंगे। तो ये देखिए मिक्स हो चुका है, तो ये भी अब रेडी है। देखिए जैसे ही चीनी पूरी तरह से घुल जाएगी, जैसा कि आप देख सकते हैं चीनी पूरी तरह से घुल चुकी है। अब हम इसमें नींबू का रस डाल देंगे, इसी स्टेज पर ऐड करना है इसको हमें। तो यहाँ पर जो मैंने एक छोटे नींबू का रस निकाला था लगभग 2 टीस्पून, इसको मैं यहाँ पर छान करके डाल दूंगी और इसको मिक्स कर देंगे। यहाँ पर गैस का फ्लेम बिल्कुल लो है क्योंकि मैं लो फ्लेम पर ही इसमें ये जो कॉर्नफ्लावर का मिक्सचर है इसको डालूंगी। तो ये देखिए यहाँ पर इसको हम अच्छे से मिक्स करेंगे पहले और इसको इसमें डाल देंगे। ध्यान रखें इसको इसमें मिलाते हुए धीरे धीरे चलाते रहें। ये देखिए इस तरह से जैसे ही एक बार मिक्स हो जाएगा, अब हम जो गैस है उसको बढ़ा देंगे, तेज कर देंगे। इसे अच्छे से चलाएं, अदरवाइज ये नीचे जो है जमने लगता है। इसमें हमें कोई कलर ऐड करने की ज़रूरत नहीं है और कोई भी फ्लेवर डालने की भी ज़रूरत नहीं है क्योंकि इसमें ऑलरेडी कलर है और ये वनीला फ्लेवर है। आप इसी तरह किसी भी फ्लेवर के कस्टर्ड से ये हलवा रेडी कर सकते हैं। ये देखिए धीरे धीरे ये किस तरह से चेंज होने लगा है, आप देख सकते हैं। काफ़ी तेज़ी के साथ इसका टेक्स्चर जो है वो बदलने लगता है। जैसे ही ये स्टेज पर आएगा हम गैस कम कर देंगे। अब हम इसमें 1-1 चम्मच घी डालेंगे, जो कि हमने 6 to 7 टीस्पून घी लिया था उसको ऐड करेंगे। तो इसको साथ साथ हम ऐड करते जाएंगे 1-1 चम्मच करके और इसको मिक्स करते जाएंगे। जैसे जैसे ये घी को एब्जॉर्ब करेगा हम इसमें और घी डालेंगे। 1 और चम्मच डाल देंगे। ये तीसरा चम्मच है। आप इसकी कंसिस्टेंसी देख सकते हैं इस समय पर कैसी है। अभी हमें इसमें और घी डालना है, चौथा चम्मच। 4 चम्मच घी इसमें अच्छे से एब्जॉर्ब हो चुका है। अब हम और घी डालेंगे, 5 चम्मच। मैंने अभी इसका गैस का फ्लेम जो है वो बिल्कुल लो पर रखा हुआ है क्योंकि हम इसे काफ़ी लंबे समय तक कुक करेंगे, तभी ये कराची हलवा बनेगा। 6 चम्मच। ध्यान रखें कि एक साथ काफ़ी सारा घी ना डालें, अदरवाइज वो एब्जॉर्ब नहीं होगा। ये टाइम टेकिंग प्रोसेस है, तो इसलिए जल्दबाजी ना करें इसको बनाने में। इसको बिल्कुल इसी तरह से बनाएं जैसे कि मैं आपको बता रही हूँ, तो ये बहुत ही टेस्टी सा कराची हलवा बनेगा। तो ये 7 चम्मच। से बहुत ही बढ़िया खुशबू आ रही है क्योंकि हमने इसमें कस्टर्ड पाउडर यूज़ किया है।
एक तो इसमें किसी भी आर्टिफिशियल फ्लेवरिंग की या खुशबू की ज़रूरत नहीं है, तो यहाँ पर कोई इलायची पाउडर, केवड़ा, रोज़ वाटर कुछ भी यूज़ नहीं किया है मैंने। तो हम इसमें ये लास्ट का बचा हुआ 1 टीस्पून घी डाल देंगे, जो कि लगभग हमने 8 टीस्पून, ये जो चाय के चम्मच होते हैं ये वाला 8 चम्मच जो घी है वो ऐड किया है। जैसे जैसे आप इसमें घी ऐड करेंगे इसमें ट्रांसपेरेंसी बढ़ती जाएगी, यानी कि ये ट्रांसलूसेंट सा होने लगेगा, इसमें थोड़ा थोड़ा आर पार सा दिखने लगेगा। वैसे तो इसमें देसी घी का ही स्वाद अच्छा आता है, बट अगर आपके पास ना हो तो आप इसमें डालडा का इस्तेमाल कर सकते हैं। तो मैं गैस का फ्लेम थोड़ा सा बढ़ा दूंगी, क्योंकि हमने जितना भी घी डाला था वो सब एब्जॉर्ब हो चुका है और इसमें ट्रांसपेरेंसी बढ़ने लगी है। ये देखिए कुछ इस तरह का टेक्सचर हो चुका है इसका। मैंने इसे 20 मिनट तक बिल्कुल लो फ्लेम पर कुक किया है, तो इसे पूरे 20 मिनट हो चुके हैं पकते हुए। आप इसका टेक्सचर देख सकते हैं किस तरह का है। तो मैंने यहाँ पर एक इस तरह का पैन ले लिया है, इसको मैं घी लगा करके ग्रीस कर लूँगी अच्छे तरीके से। तो अब हम इसे गैस का फ्लेम बढ़ा करके थोड़ी देर के लिए और कुक करेंगे। आप देख सकते हैं कि इसका कलर कितना चेंज हो चुका है और ये काफ़ी ट्रांसल्यूसेंट दिख रहा है। आप देख सकते हैं इसमें से नीचे लेडल दिखाई दे रहा है। तो इसको इसी तरह से हिलाते रहेंगे और लगभग 25 मिनट हो चुके हैं इसे कुक होते हुए। और धीरे धीरे और भी ज़्यादा कढ़ाई को छोड़ने लगेगा। आप देख सकते हैं इसमें कुछ कुछ तारों जैसा टेक्सचर दिख रहा है। ये देखिए, आप जब इसे मूव करते हैं तो इसमें तारें दिखाई देती हैं। तो इसी तरह का टेक्सचर होना चाहिए इसका। तीस मिनट के बाद मैंने इसका फ्लेम जो है पूरा हाई पर कर दिया है। तो इसे 30 मिनट्स हो गए हैं हमें कुक करते हुए। तो ये लगभग रेडी होने वाला है। 2 से 3 मिनट और कुक करेंगे हम इसे। देखिए बीच में बिल्कुल लम्प की तरह इकट्ठा होने लगा है। कढ़ाई की साइड्स इसने बिल्कुल अच्छे से छोड़ दी हैं। आप देख सकते हैं, ये देखिए, आप देख सकते हैं ये इसकी निशानी है कि जैसे ही ये रेडी होने वाला होगा ये इस तरह से आप हिलाएंगे तो ये बिल्कुल एक लंप की तरह है पैन में। ये देखिए ये लगभग रेडी है और इसको पूरे 32 मिनट्स लगे हैं। तो मैं इसको चेक कर लूँगी पहले। तो इसमें से हम थोड़ा सा हलवा ये देखिए लेंगे और इसको प्लेट में डाल करके चेक कर लेंगे। ये देखिए मैं थोड़ा सा डालूंगी और इसको हल्का सा ठंडा होने देंगे। ये जो हलवा लिया था हल्का ठंडा हो गया है। ये देखिए इस तरह से इकट्ठा होकर के प्लेट से निकल भी रहा है और ये हल्का सा यहाँ पर स्ट्रेची भी फील हो रहा है। मैं इसको इसी में मिक्स कर दूंगी। ये देखिए अब हलवा बिल्कुल कलर चेंज कर चुका है। आप देख सकते हैं इसके साइड्स में इस तरह के बबल्स दिख रहे हैं। इस तरह का टेक्सचर है। ये देखिए बिल्कुल इस तरह से रोटेट होने लगेगा और साइड्स में जो आपको टेक्सचर दिख रहा है ये इस तरह का जब टेक्सचर आ जाएगा तो हम इसे जो हमने प्लेट ली है उसमें निकाल लेंगे। मैंने यहाँ पर एक ट्रे ली थी जिसको मैंने देसी घी से ग्रीस किया था। देखिए इस हलवे को इसमें डाल देंगे। आप देख सकते हैं किस तरह लंप की तरह गिरा है। तो इसी तरह का टेक्सचर होगा तो हलवा बहुत ही बढ़िया बनेगा। तो इसको मैं स्पैचुला की हेल्प से इस तरह से फ्लैट कर दूंगी। मैं इस पर ये बादाम डाल दूंगी। अब चाहे तो कोई भी नट यूज़ ना करें, ऐसे ही बहुत अच्छा लगता है। इसको हम इसी तरह से रूम टेम्परेचर पर ठंडा होने के लिए छोड़ देंगे। लगभग 1 से 2 घंटे में अच्छे से ठंडा हो जाएगा। तो ये देखिए हलवा ठंडा हो चुका है। तो हम इसको पलट लेंगे। ये देखिए बिल्कुल परफेक्ट कराची हलवा बना है। आप देख सकते हैं कितना बढ़िया टेक्सचर है इसका, बिल्कुल बाजार से भी बढ़िया है। तो मैं इसको दोबारा से सीधा कर लूँगी। ये देखिए मैं इसे प्लेट में शिफ्ट कर लूँगी। आप इसका टेक्सचर देख पा रहे होंगे कि कितना बढ़िया टेक्सचर है इसका। तो अब इसके पीसेस कट कर लेंगे। पहले मैं इसको थोड़ा सा शेप दे लूँगी ताकि पीसेस बहुत ही बढ़िया तरीके से बने। तो ये देखिए इसका असली जो टेक्सचर है वो इस तरह का है। ये देखिए ये बहुत ही ज़्यादा टेस्टी और यमी लगता है और बच्चों को तो स्पेशली ये बहुत ज़्यादा पसंद आता है। ये बिल्कुल जेली की तरह है। आप इसका टेक्सचर देख सकते हैं। तो मैं इसको जल्दी से प्लेट कर लूँगी। तो यहाँ पर मैंने सर्व कर लिया है कस्टर्ड पाउडर हलवा। ये देखिए कितना जिगली है। ये देखिए
जो कि बहुत ही बढ़िया दिख रहा है। आप देख सकते हैं इसका टेक्सचर और एक एक पीस जो है इसका बहुत ही सुंदर है, बहुत ही बढ़िया है और थोड़ा च्यूई है, थोड़ा सा जेली लाइक टेक्सचर है, सॉफ्ट, जो कि बच्चों को बहुत पसंद आता है। और क्योंकि ये कस्टर्ड से बना है, तो अगर आपको मेरी ये रेसिपी पसंद आए तो प्लीज़ इसे लाइक करें, शेयर करें और खाना मनपसंद को सब्सक्राइब करना बिल्कुल ना भूलें। थैंक्स फॉर वॉचिंग, एंजॉय द रेसिपीज विद खाना मनपसंद। बाय बाय, टेक केयर, स्टे ट्यून्ड, स्टे हेल्दी, बाय।